हेलो मिस्टर कोलेश्वर जी, आपके बड़े भाई का कॉल आ रहा है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए। मिस्टर कोलेश्वर भाई प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके चाहने वाले ने आपको दिल से याद किया है कोलेश्वर जी, कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना। मिस्टर कोलेश्वर प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके फ़ोन की घंटी बहुत देर से बज रहा है कोलेश्वर जी, किसी को शायद अर्जेंट बात करनी होगी आपसे, कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए ना।